रामकृष्ण हरी मंडळी तर आता आम्ही आज आमचा परिक्रमेचा पाचवा दिवस आणि आम्ही आलेलो आहोत जिथं मांडव्य ऋषी यांनी तपस्या केलेली आहे खूप सुंदर आतमध्ये गुफा आहे तुम्ही पाहून घ्या आणि मांडव्य ऋषीचं दर्शन घ्या इथे एक बाबाजी आहे बाबाजी तुमचं नाव काय नाव आप कब से ले रह रहे हैं यहाँ पे मेरे को अभी ज्यादा समय नहीं हुआ मैं खुद साधना में अच्छा। तो के बारे में बताएंगे आपको ऊपर बैठे महाराज अच्छा अच्छा ठीक है नर्मदे नर्मदे द्वापर युग के हैं उनकी तपोभ मानी जाती है कहा जाता है कि मांडव ऋषि यहाँ तक क्या करते तो थे और मांडव ऋषि की श्रापी कारण ही धर्मराज के रूप में अवतरित हुए हैं कहते हैं कि चोर राजकोष से धर्मपुरा तो के भागा था वो यहाँ पर छुप जाता है सिपाहियों के द्वारा पकड़ जाने के बाद में महात्मा को भी शंका की दृष्टि से पकड़ लिया जाता है और राजा ने बिना विचारे सूर्य को चढ़ाने का आदेश दिया तो तो कहते हैं कि चोर मर जाते हैं लेकिन महात्मा योगी थे उनको कुछ नहीं होता है कष्ट तो होता है लेकिन प्राण नहीं निकलते हैं राजा ने सूर्य से निकाला माफी मांगा लेकिन संत क्या होता है अधिकतर कारण को ज्यादा पूछते हैं तो बोले किस कारण से हमको दुख तो मिला है तो हम सूक्ष्म शरीर से वो धमराज के पास जाते हैं उनसे कारण पूछते हैं तो कारण वो सही बता नहीं पाए इसलिए उनको तो श्राप देने के लिए जब सकते हुए तो कहा कि आप उनको श्राप देंगे तो उनको उनके होना पड़ेगा लेकिन राजा नहीं बनाना बोले क्यों बोले राजा बनाने पर क्या अन्याय बहुत होता है राज के अहंकार के कारण अहंकार होने के नाते अभिमान के होने के नाते होने लगता है तो बदल जाती है इसलिए हमको राजा नहीं बनाना बोले और क्या करना बोले दासी पुत्र मत बनाना और क्रोध तो के कारण कहा का। होते हैं दासी पुत्र विदुल के रूप में और वाल्मीकि सुपज भंगी जो हसनापुर की साफ समय करता था इस तीन रूप में धर्मराज अवतरित होते हैं उन और भी ऐसे कई संत जो वर्तमान में भी साधना किए और साधना करते हैं राम कृष्णारी मंडली परिक्रमा करत असताना आम्ही आता माहेश्वर घाटाच्या या बाजूला आलेलो आहोत आणि आमच्या मनामध्ये खूप उत्सुकता आहे की आम्ही त्या घाटावर जाऊन आमचे अहिल्याबाई होळकर ज्यांनी हे मंदिर बांधलं ते मंदिर आम्हाला पाहायचं आहे तुम्ही बी आमच्यासोबत जुळून राहा जेणेकरून तुम्ही सुद्धा हे मंदिर पाहाल आणि मानसिक रूपाने तुमची ही परिक्रमा पूर्ण होईल रामकृष्णारी मंडळी परिक्रमा करत असताना आता आम्ही पोहोचलेलो आहोत नर्मदा गुटी आश्रमामध्ये चाय प्रसादी घेत आहोत आणि इथून आम्हाला जायचं आहे मौनीबाबाच्या आश्रमात तिथून नर्मदा मैया जवळ आहे सकाळी नर्मदा मैयाचं स्नान होईल जर तुम्हाला इथं थांबायचं असेल था था, तर इथंसुद्धा व्यवस्था आहे प्रसादी घेत आहोत थोडंसं पाणी घेतलेलं आहे आमच्या सृष्टीकाईला जुलाब लागलेली आहे दिले त्याला